ओके दोस्तों, आज हम आए हैं जो कि नदी के किनारे पे, और यहाँ पे लोग बोलते हैं कि भूत है। और देखिए अभी ये कुछ जो है कि ईटा जो है कि पाटते हैं लोग, ये भट्ठा है यहाँ पे। और यहाँ पे एक पीपल का पेड़ उधर है, चलिए वहाँ पे दिखाएंगे। और नदी के पास जाकर जो है कि हम दिखाते हैं कि कहाँ भूत है। और इस समय बज रहा है करीब 11:30 रात के। चलिए आइए दिखाते हैं। देखिए ये आप देखिए, थोड़ा सा हम कैमरा ले रहे हैं, उसके बाद दिखाते हैं। चलिए देखिए देखिए ये है सब। और उसके बाद इधर इधर खींचा गया है। और इधर आप देखिए, इधर ये गड्ढा है। और उधर चलते हैं थोड़ा सा। एक हमारे साथ भाई हैं, देखिए ये हैं। और ये देखिए, इसमें देख लेते हैं कुछ है कि नहीं। देखिए वो चूल्हा है, देखिए आप देख सकते हैं। और उसके बाद उधर चलिए आपको दिखाते हैं हम। देखिए कुछ दिखाई दे रहा है, देखिए भाई जो है कि देखिए यहीं से अब देखिए यहीं पे पीपल के यहाँ पे जो है कि हम लोग आ गए हैं। अरे भागो, उतार भी कुछ, भागो जल्दी। देखिए यहाँ पे देखिए कुछ रखा गया है, आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए चुनरी है, कपड़ा है, देखिए यहाँ पे। और ये सब है। और वहाँ पे देखिए पीपल का पेड़, थोड़ा सा लाइट बारी, देखिए पीपल का पेड़ है। और ब्रिजेश भाई इधर ही से आवाज़ आ रही थी ना। हाँ। अभी देखिए आइए इधर थोड़ा सा घूम के देख लेते हैं, हिम्मत बना के। देखिए दोस्तों, यही बगल में नदी है, देखिए इसी पे घंट वंट बांधा जाता है। और ये देखिए यही है। देखिए उधर से आवाज़ आ रही है, देखिए यहीं से आवाज़ आ रही थी। नहीं उधर नदी के तरफ चलते हैं ब्रिजेश भाई। चलिए नदी के तरफ चलते हैं। चलिए इधर चलिए नदी के तरफ चलते हैं। चलिए तो हम लोग देखिए जो है कि फाइनली हम लोग नदी के तरफ आ चुके हैं। ब्रिजेश भाई हमारे हैं, ये देखिए साइकिल भी लिए हैं। साइकिल से हम आ रहे थे तो यहाँ पे रिकॉर्ड किया हमने, सोचा कि यहाँ पे देख लिया जाए लोग कहते हैं क्या है। और कुछ आवाज़ें आई। और इधर देखिए नदी के किनारे पे हम लोग पहुंच गए। चलिए कुछ वीडियो कट हो जा रहा है, इसके लिए माफ़ी चाहते हैं। फिर दोबारा मौका मिलेगा तो ज़रूर आएंगे हम लोग। और ये देखिए वीडियो कट हो जा रहा है, बैटरी डाउन हो जा रही है, इसलिए जो है कि चेंज करना पड़ रहा है बैटरी बार बार। पार करके हम लोग नदी, देखिए कितना खंजाड़ है, कितना जो है रास्ता बुरा है, ये देख सकते हैं आप लोग। इधर देखिए आइए हम इधर। आवाज़ भी कुछ आ रही है क्या? अब देखिए संभाल के आइए। बहुत ही खतरनाक रास्ता है, ले लिया जाए। हाँ। ले हाँ। देखिए कुछ लकड़ी है। और ये देखिए चाय इसको बोला जाता है, जो लोग देहात में अगर कहीं नदी रहता है तो पास बना लेते हैं 2 बांसों का, उस पर लकड़ी वकड़ी डालकर। चलिए आइए थोड़ा सा आपके लिए अंदर चलते। लेकिन साइकिल तो नहीं जा पाएगी ब्रिजेश भाई। नहीं साइकिल तो नहीं जा पाएगी, तो उधर से पार ही करना पड़ेगा नदी में हेल कर। चलिए आइए नदी में चलेंगे, पहले दिखा देते हैं, ठीक ना। हाँ, अंदर जाके थोड़ा सा है। ठीक है आइए। देखिए दोस्तों आइए आराम से। वो फ़ोन दे दीजिए हमें। देखिए आइए बड़ा संभाल के आइएगा, गिरे ना। आइए कुछ लग गया है। देखिए अब हम लोग नदी के बीच धारा में है, देखिए यहाँ पे। और ये लकड़ी है। अब देखिए इसको ये लकड़ी इसलिए डाल दिया गया है कि मतलब मछली जो रहेंगी इधर ही रुक जाएंगे। तो चलिए हम लोग अब साइकिल को पार करते हैं उधर से, ठीक है। चलिए ध्यान से। तो दोस्तों जो है कि अब उधर से जाने लायक नहीं था, अब साइकिल भी हमारे पास देखिए यहाँ पे पड़ी हुई है। अब देखिए और चलिए हम लोग मोड़ लेते हैं, उसके बाद आप भी मोड़ लीजिए ब्रिजेश भाई, ठीक ना। बहुत आधा से अधिक करिया भर पानी है पूरा।
उधर से आए हैं हम लोग तो। देखिए चलिए अब कैमरा को स्टॉप करते हैं और ये साइकिल देखिए दोस्तों, इनका एकदम पूरा पसीना, इनका हालत ख़राब हो रहा है। और ये देखिए गर्मी से पूरा एकदम चलते। और यहाँ से नहीं चलते हैं, बहुत जल्दी यहाँ से निकलना है। देखिए अब जो हम पानी में जा रहे हैं और देखिए साइकिल पार करते हुए चप्पल उतार लीजिए, तब नहीं तो दिक्कत हो जाएगा। चप्पल उतारिए। देखिए 1 मिनट रुक जाइए ब्रिजेश भाई, थोड़ा सा ले लिया जाए इसका। देखिए ये पानी है, हम लोग जा रहे हैं इसमें। और ये देखिए ब्रिजेश भाई हमारे हैं। पानी ज़्यादा है ब्रिजेश भाई ना। देखिए साइकिल भी हम लोग ले लिए हैं। चल जल्दी चलिए। दे हाँ फंस गई, रुको चलिए। इधर से नहीं निकलना चाहिए था ब्रिजेश। और रुक जाइए, हमारा चप्पल फंस गया उधर ही। कुछ क्या हो रहा है हम लोगों के साथ। खोजो जल्दी खोजो जल्दी। अरे यहाँ पे साइकिलिया ऊपर कर लिया जाए, ठीक है। चलिए दोस्तों, अब थोड़ा सा साइकिल ऊपर करने जा रहे हैं हम लोग, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों फाइनली हम लोग साइकिल खड़ा कर लिए हैं। अब हम लोग अंदर जा रहे हैं धोने के लिए पैर, और उसके बाद हम चलेंगे हम लोग। तो दोस्तों 12 इस समय बज रहा है, 11:30 बजे। वहाँ पे हम लोग पीपल के पास थे और इसमें 12 बज रहा है। और देखिए अब हम लोग जल्दी से जल्दी यहाँ से निकलते हैं। फिर अगले नेक्स्ट वीडियो में अगर आप लोग कहेंगे तो फिर से रिकॉर्ड करेंगे बढ़िया से जाके। इस समय कोई हमारे पास सुविधा नहीं था, मोबाइल ही है 2 जो कि जिससे हम लोग को रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो बस दोस्तों बने रहिए हमारे अगले वीडियो में। अगर वीडियो यहाँ का और चाहिए तो फिर बताइएगा, कमेंट करिएगा, ज़रूर हम दिखाएंगे। नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। धन्यवाद।